एक सभा बड़ी सभा उद्धव साहब की होना चाहिए मैं अभी कल्याण नीलेष लंग के नगर के उम्मीदवार उनका फोन आया मुझे प्रणोदी शिंदे का फोन है वसंतराव चौहान का फोन है मुझे सब तरफ जाना लेकिन आखिरी टप्पा जब रहेगा इलेक्शन का आखिरी टप्पा एक सभा उद्धव साहब ठाकरे की लगाई उद्धव साहब के बारे में इतनी सिंप है कि मैं आपको बोलता हूं उनका एक आपके सिर्फ कल्याण गाड़ी को मतदान करो इतने दोष शब्द किए तो आपका मतदान की पेटी कितना भरेगी कांग्रेस आप और मैं भी यकीन नहीं कर सकते इतनी ताकत उधर साहब ठाकरे के अंदर निश्चित ही राष्ट्रवादी के आदरणीय शरद पवार जी अरे चौरासी साल का युवा है यार आज उसके घर में झगड़ा लगा दिए बसमासुर पार्टी ने देखिए कितने हाल आज जिस प्रकार से अजित पवार शरद पवार पे आरोप लगाते ये महाराष्ट्र के किसी भी व्यक्ति को पटने वाला नहीं भाषा जितनी नीच लेवल पे जा रहे हैं और मैं इसको तो कहता हूं कि ये इलेक्शन के बाद दो लोग हमेशा के लिए वनवास को जाने वाले हैं एक तो तुम्हारा ऑटो वाला एक नाथ शिंदे और दूसरा ये अजीत पवार मैं तो बताऊं अगर एक नाथ शिंदे के पास ऑटो का पुराना लाइसेंस हो तो उसने रिन्यूअल करना चाहिए ये तो आने वाले दिनों के बाद उनको कई कई अखबार से ऑटो न चलाना पड़ेगा मैं कल्याण राव से ये विनती करता हूँ कि भास्कर राव जी अम्बेकर है शिवसेना के कोऑर्डिनेशन आप उनके तरफ दीजिए समाजवादी पार्टी के हमारे जो सम्मान्य मित्र है आप कोऑर्डिनेशन उनके दीजिए हमारे राष्ट्रवादी के जो है कोऑर्डिनेशन उनके दीजिए समाजी ब्रिगेड के लोगों कोऑर्डिनेशन ये आज ही कल बना के रख दीजिए और आप पार्टी के बना के रखिए कि कल हाँ शिक्षा क्या होता है अपना एक और मैं कांग्रेस के जितने भी मेरे कार्यकर्ता है जितने भी हमारे नगर सेवक है या हमारे जितने भी कि लड़की अपनी है ये समझ के जब बारात में अपन काम करते वैसा काम इलेक्शन का करना पड़ता लगे तो अपने लोगों को तो नीचे बैठना पड़े तो चलेगा और बाबू पवार ऊपर बैठा तो भी चल कैलाश गोलेटल नीचे और बाबू पवार ऊपर चलेगा ये तो कैसा है हमको उम्मीदवार हमारा है तो मुस्ती हमारी है इसलिए हमको ये सब करना पड़ता है कल्याण तो और निश्चित एक अच्छा वातावरण पूरे महाराष्ट्र में भास्कर राव भास्कर राव की मेरी वही बात हो रही थी वो महाराष्ट्र से जो हमको सिचुएशन दिख रहा है खाली प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रिक मीडिया छाप रहे ने साहब कि कांग्रेस राष्ट्रवादी शरद पवार जी के उद्धव साहब की कितने प्रचंड ताकत से मा, मा ये ताकत प्रिंट मीडिया नहीं बता दी ना इलेक्ट्रिक मीडिया लेकिन सोशल मीडिया आप यूट्यूब देखो फेसबुक देखो जो भी देखो उसके अंदर विकास आगाड़ी तकरीबन सत्ताईस से अट्ठाईस सीट जीतने वाली है तो आने वाली विधानसभा में भी इसका फायदा आपको और हमको मैं उद्धव साहब के सामने बोलने वाला हूँ की भास्कर राव हमारे और अर्जुन भोजकर के कॉलेज के गुरु है बहुत लोगों को कम को मालूम है आज मैं उद्धव जी को बोलने वाला हूँ कि कहीं ना कहीं कि पुनर्वसन किसका करना चाहिए तो मैंने संजय राउत से बात की एक बार कहो तो ना यार हमारा जीवन साथी ठीक है जब आप हमारे साथ में नहीं थे लेकिन आज साथ में निश्चित ही एक अच्छा होनार व्यक्ति को कहीं ना कहीं विधान परिषद पर जाना चाहिए ये मेरे उत्तम मत है इसलिए मैं बोल रहा हूँ उद्धव साहब का जिस दिन जाना शहर के अंदर जाहिर सभा होती तो है उस जाहिर सभा मेरा यही भाषण रहेगा जब अंडू यादव के लिए भी परसन आ गया भास्कर राव अच्छी पोजीशन बल्डू यादव की भी है खैर साहब के खिलाफ तो उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा हूँ आज भी देख रहा हूँ और आज की घटना है राजेंद्र सिंह ने की भतीजी शरद पवार ने उनको महिला आगाड़ी का बनाया नरेंद्र खेड़कर के लिए भी ताकत माना उन्होंने बना के रखा है कि हम देख रहे हैं कि हमारे जिले के परिसर के अंदर जितने भी लोग जितने भी उम्मीदवार है हमारे विकास के उनका अच्छा पब्लिक का जन समर्थन उनको मिल रहा है और आप सभी का फायदा काँग्रेस पार्टी होगा मैं ज्यादा नहीं करता हूं। आप धन्यवाद कर व्यक्त करता जय हिंद हे बघा शॉर्ट नोटीसमध्ये प्रचंड गर्दी आज झालेली आहे आणि यातून असं दिसतो आहे की जे कार्यकर्ता आहेत त्यामध्ये फार मोठ्या प्रमाणात उत्साह आहे आणि त्याचा उत्साह तेरा तारीखपर्यंत असाच राहू अशी आमची अपेक्षा आहे आणि मतदानात त्याचं परिवर्तन होणार कारण काय बघा तुम्ही बघा एकतर भारतीय जनता पार्टीचे नेता यांनी जे शिवसेना फोडली ज्याने राष्ट्रवादी फोडली ना खाऊंगा ना खिलावंगा ना, ना खाणे देऊंगा असं होतं बहात्तर कोटीचा कर्ज बहात्तर हजार कोटीचा कर्ज कर काढायचा आरोप लावायचा अजित पवारला आणि चौथ्या दिवशी त्यांना उपमुख्यमंत्री करायचं अशोक चव्हाण लीडर नाही डीलर आहे म्हणायचं त्यांना पार्टीत घेतलं आणि ज्या ज्यावर आरोप झाले अशाच्या लोकांना त्याने पाठीत घेतलं त्यामुळे एक फार प्रकारची मोठ्या प्रमाणात चीड आहे की तुम्ही भ्रष्टाचारांना घेऊन त्यांना मोठा करतात मग याचा पाप तुम्हाला भोगावा लागेल आणि तेरा तारीख ते बघणार आहे सध्याची परिस्थिती आपल्याला काय जाणवतात सध्या तर मी तुम्हाला सांगतो की मी महाराष्ट्रातच बोलतो जालन्याचा आणि महाराष्ट्र महाविकास आघाडीचे तीसपेक्षा जास्त खासदार या महाराष्ट्रात निवडून येणार आहेत आणि प्रत्येकाचा लीड लाख दीड लाखपेक्षा जास्त होईल कारण उद्धवसाहेब ठाकरे यांचा जे शिवसेना आहे ओरिजिनल ते आमच्यासोबत आहे आणि मागे हीच ताकद त्यांच्यासोबत होत असताना त्यांची दोन दोन तीन तीन लाखची लीड होती आता हे आमच्यासोबत आहे सगळे ओरिजनल तुमच्याबरोबर हॅस ओरिजनल आमच्या वगैरे आहे आणि जे ईडीले घाबरतात ते आमच्यासोबत नाही